Hi guys, how are you today? I am in Pakistan, northern area. It's amazing down here. Now, tip of the day is कि अगर आपको हेयर कंडीशनिंग ट्रीटमेंट बनानी है तो इसमें आप एक अदद एग शामिल करो, 2 टेबलस्पून ऑफ कॉफ़ी एंड थोड़ा सा लेमन। ये तीनों चीज़ों को हम ब्लेंडर में ब्लेंड कर लेंगे और इसको प्यूरी फॉर्म में बना के आप इंटायर हेयर पे लगा सकते हैं। इट्स अमेजिंग रिजल्ट एंड आई होप you will try it and let me know. Thank you. Take care from Pakistan.